डॉक्टर साहब मैंने सुना है कि बढ़ती उम्र के साथ मसल्स कमजोर हो जाते हैं हा नाजिर बिल्कुल अगर सही गजा ना ली जाए तो मसल्स भी वैसे ही पिघल जाते हैं जैसे गर्मी में आइसक्रीम डॉक्टर साहब तो मैं क्या करूं मैं तो चाहता हूं कि मेरे मसल्स हमेशा लोहे जैसे मजबूत रहें और मैं खूबसूरत और फिट दिखाई दूं हां नाजिर तुम्हारी तरह आज का हर नौजवान यही चाहता है कि वो खूबसूरत नजर इ, इसके मसल्स खूबसूरत हों लेकिन अगर तुम्हें अपने मसल्स बचाने हैं तो तुम्हें कुछ अहम चीजों को अपनी खुराक में शामिल करना होगा अगर तुम्हारी गजा में ये चीजें शामिल नहीं होगी तो तुम्हारे मसल्स कमजोर होने लगेंगे और तुम्हारा जिस्म खूबसूरत नहीं दिखाई देगा सिर्फ वर्जिश करने से जिस्म खूबसूरत और मजबूत नहीं बन सकता वर्जिश के साथ सही और मुतवाजन खुराक सेहतमंद और मजबूत जिस्म के लिए जरूरी है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इसी खुराक पर बात करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ऐसे कौन से गजाई अज्जा हैं जिनके इस्तेमाल से आप अपने मसल्स को मजबूत और खूबसूरत बना सकते हैं तो शुरू करते हैं आज की दिलचस्प वीडियो आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल डॉक्टर ए एस हेल्थी हमेशा मसल्स बनाने और जिस्म की सेहत बरकरार रखने के लिए गजा में कुछ चीजों का मुनासिब मकदार में होना बहुत जरूरी है नंबर एक प्रोटीन नंबर दो कार्बोहाइड्रेट नंबर तीन चिकनाई यानी फैट्स नंबर चार विटाम्स और मिनरल्स प्रोटीन से भरपूर गजाएं क्या आप जानते हैं कि मसल्स किस चीज से बने होते हैं हमारे जिस्म के मसल्स प्रोटीन से बने होते हैं इसलिए मसल्स की मजबूती और ग्रोथ के लिए प्रोटीन का इस्तेमाल जरूरी है अगर आप अपनी खुराक में मुनासिब मकदार में प्रोटीन इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपके मसल्स कमजोर हो जाएंगे आप दिन भर थकावट महसूस करेंगे प्रोटीन हासिल करने के लिए प्रोटीन से भरपूर गजाएं इस्तेमाल करें यहां हम आपको कुछ गजाएं ऐसी बता रहे हैं जिनमें प्रोटीन ज्यादा मिकदार में पाई जाती है ये गजाएं सस्ती हैं और आसानी से मिल जाती है नंबर एक अंडे अंडे में प्रोटीन ज्यादा मिकदार में पाई जाती है अंडे में अमीनो एसिड्स होते हैं जो मसल्स बनाने के लिए जरूरी है जिस तरह बगैर ईंट के दीवार नहीं बनाई जा सकती इसी तरह बगैर अमीनो एसिड्स के मसल्स नहीं बनाए जा सकते एक अंडे में तकरीबन 6 ग्राम प्रोटीन होता है नंबर दो चिकन और मछली चिकन प्रोटीन हासिल करने का बहुत ही कम कीमत जरिया है चिकन में प्रोटीन बहुत ज्यादा मिकदार में होती है और इसमें फैट बहुत कम होती है एक ग्राम चिक्कन में तकरीबन पच्चीस से तीस ग्राम प्रोटीन होता है चिकन के अलावा मछली में भी प्रोटीन ज्यादा मिकदार में होता है 100 ग्राम मछली में तकरीबन 30 ग्राम तक प्रोटीन होता है इसके अलावा मछली से ओमेगा थ्री फेटी एसिड भी वाफिर मिकदार में हासिल होता है ओमेगा थ्री फेटी एसिड मसल्स की सोजिश कम करता है नंबर तीन डेरी मसनुआत प्रोटीन की रोजाना की जरूरी मिकदार को पूरा करने के लिए डेयरी मसनुआत का इस्तेमाल बहुत फायदा मंद होता है दूध और दही दूध कैल्शियम और प्रोटीन से भरपूर होता है जबकि दही में प्रोबायोटेक्स भी होते हैं जो हाजमे को बेहतर बनाते हैं पनीर काटेज चीज इसमें किसी नाम का प्रोटीन होता है जो मसल्स की देर तक मरम्मत करता है खासतौर पर सोने से पहले खाने के लिए चीज बेहतरीन है नंबर चार दालें और चने अगर आप वेजिटेरियन हैं तो दालें और चने मसल्स बनाने के लिए आपके बेहतरीन दोस्त हैं 100 ग्राम दाल में 9 ग्राम प्रोटीन होता है जो मसल्स की तरक्की के लिए मुफीद है कार्बोहाइड्रेट जिस तरह प्रोटीन मसल्स बनाने के लिए जरूरी है इसी तरह मसल्स बनाने के कार्बोहाइड्रेट्स भी जरूरी है मसल्स तोनाई हासिल करने के लिए कार्बोहाइड्रेट्स को ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं अगर आप वर्जिश करते हैं तो आपको तोानाई के लिए कार्बोहाइड्रेट्स की ज़रूरत होती है अगर आप मुनासिब मकदार में कार्बोज इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपका जिस्म तोानाई हासिल करने के लिए आपके मसल्स को ही खाना शुरू कर देता है इससे आपके मसल्स कमज़ोर होने लगते हैं आपको हर वक्त थकान महसूस होती है और आपका जिस्म कमज़ोर नजर आने लगता है इसलिए आप अपनी रोजाना की खुराक में कार्बोहाइड्रेट्स को मुनासिब मकदार में शामिल करें कार्बोहाइड्रेट्स से भरपूर ग़ाएं तमाम किस्म के अनाज में कार्बोहाइड्रेट्स भरपूर मकदार में पाए जाते हैं जैसे गेहूं, चावल बाजरा ओटिस वगैरह अनाज हम अपनी रोज़ाना की ग़ा में इस्तेमाल करते हैं उनको मुनासिब मकदार में इस्तेमाल करने से मसल्स को तोनाई हासिल होगी और मसल्स प्रोटीन को तोानाई हासिल करने के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे बिल्कि प्रोटीन को मसल्स बनाने में इस्तेमाल करेंगे फलों का इस्तेमाल भी कार्बोहाइड्रेट्स हासिल करने के लिए अच्छा होता है खास तौर पर सेब और केले का इस्तेमाल करें आलू और शुकरकंदी भी कार्बोहाइड्रेट्स का बेहतरीन जरिया है इनमें शक्करकंदी में आहिस्ता आहिस्ता हजम होने वाला कार्ब होता है जो वर्जिश के बाद मसल्स को ताकत देता है चिकनाई यानी फैट से भरपूर गजाएं क्या आपको मालूम है कि मसल्स को चिकनाई की भी जरूरत होती है अक्सर लोग चिकनाई का नाम सुनते ही डर जाते हैं लेकिन आपको डरने की जरूरत नहीं है हम आपको यहां चिकनाई के बारे में कुछ बातें बताएंगे जिसके मुताबिक आप चिकनाई इस्तेमाल कर सकते हैं इससे आपके मसल्स मजबूत होंगे और आपकी सेहत भी बेहतर होगी चिकनाई दो तरह की होती है अच्छी चिकनाई और बुरी चिकनाई मसल्स को काम करने के लिए अच्छी चिकनाई की जरूरत होती है अच्छी चिकनाई हासिल करने के लिए जैतून का तेल इस्तेमाल करें इसके अलावा गिरीदार मेवे और बीज जैसे बादाम और अखरोट उनमें मौजूद ओमेगा थ्री फेटी एसिड मसल्स की सोजिश कम करते हैं ची सीड्स और अलसी के बीज ये छोटे मगर गजाईत से भरपूर होते हैं जो प्रोटीन फाइबर्स और चिकनाई का अच्छा जरिया है एवोकाडव यह भी अच्छी चिकनाई हासिल करने का बेहतरीन जरिया है मछली और मछली का तेल इस्तेमाल करें इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं जो जिसमें टीसिटोस्टीरोन को बढ़ाते हैं पानी की अहमियत पानी हमारे मसल्स के लिए बहुत जरूरी है पानी की कमी से मसल्स डिहाइड्रेट हो जाते हैं जिसकी वजह से हमें कमजोरी और थकान महसूस होती है पानी की कमी से बचने के लिए रोजाना कम से कम आठ से दस गिलास पानी पीना चाहिए विटामिन्स और मिनरल्स विटाम्स हमारे मसल्स और हमारी सेहत के लिए बहुत जरूरी होते हैं विटाम्स की कमी से कमज़ोरी हाथ पीर कसून होना और दूसरी बहुत सी बीमारियां हो सकती हैं विटामिन डी कैल्शियम को जज्ब करने में मदद करता है विटामिन डी मसल्स के लिए भी बहुत अहम होता है इसकी कमी से हड्डियां और मसल्स कमज़ोर हो जाते हैं दूध दही और केले में विटामिन डी और कैल्शियम ज्यादा मिकदार में पाए जाते हैं मैग्नेशियम मसल्स की रिक्वारी रिकवरी के लिए बहुत ज़रूरी होता है आप उसके सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं विटामिन ई e एक अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है इसका इस्तेमाल भी जरूर करना चाहिए इसके लिए अब बेरीज का इस्तेमाल करें जो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है और ये मसल्स को ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से बचाती है विटामिन बी कम्प्लेक्स को भी अपनी खुराक में जरूर शामिल करें विटामिन बी मसल्स और असाब की सेहत के लिए बहुत जरूरी है विटामिन बी हरे पते वाली सब्जियों फलों चिकन और कलेजी में पाया जाता है जिसमें आयरन की मुनासिब मकदार होना मसल्स की सेहत के लिए ज़रूरी है आयरन खून के ज़रिए मसल्स और जिस्म के दूसरे हिस्सों तक ऑक्सीजन पहुंचाने में मदद करता है आयरन के लिए सब्जियां खास तौर पर पालक खजूर शलजम और सेब का इस्तेमाल करें इसके अलावा चिकन और कलेजी में भी आयरन काफ़ी मकदार में मौजूद होता है पालक का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए क्योंकि पालक में आयरन और नाइट्रेट्स होते हैं जो खून की रवानी बेहतर बनाते हैं और मसल्स को ताकत देते हैं तो दोस्तों अगर आप सेहतमंद और तंदुरुस्त रहना चाहते हैं और अपने मसल्स को मजबूत बनाना चाहते हैं तो ऊपर बताई गई चीजों को अपनी खुराक में शामिल करें याद रखें एक्सरसाइज के साथ मुतवाजन गजा इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है वरना सिर्फ एक्सरसाइज से आपके मसल्स नहीं बनेंगे गजाई अज्जा की कमी से आपका जिस्म कमजोर हो जाएगा और आपको हर वक्त थकावट महसूस होगी डॉक्टर साहब क्या मैं सिर्फ प्रोटीन खाकर मसल्स बना सकता हूं नहीं भाई प्रोटीन के साथ साथ वर्जिश भी जरूरी है सिर्फ खाने से मसल्स नहीं बनते जैसे सिर्फ किताबें देखने से इम्तिहान में नंबर नहीं डॉक्टर साहब तो क्या मुझे चिप्स कोल्ड ड्रिंक और जंक फूड छोड़ना होगा बिल्कुल तुम्हें ये तमाम चीजें छोड़ना होगी जंक फूड तुम्हारे मसल्स का सबसे बड़ा दुश्मन है ये तुम्हारे जिस्म में फालतू चर्बी बढ़ाता है और मसल्स को कमज़ोर करता है अच्छा डॉक्टर साहब तो फिर आज से अलविदा बर्गर और पिज़्ज़ा इतना उदास होने की ज़रूरत नहीं है नाजिर हफ्ते में एक बार तुम ये चीज़ें खा सकते हो मगर रोजाना नहीं वर्जिश और नींद जिस तरह अच्छी सेहत और मसल्स बनाने के लिए सिर्फ अच्छी गज़ा काफ़ी नहीं होती वर्जिश भी जरूरी है जैसे वीक ट्रेनिंग पुशअप्स और स्क्वाड बसी तरह वर्जिश के बाद मसल्स की रिक्वारी के लिए नींद भी बहुत जरूरी है नींद कम होने से मसल्स रिक्वारी नहीं कर पाते इसलिए रोज़ाना सात से आठ घंटे की नींद लेना जरूरी है डॉक्टर साहब अपने आज बहुत काम की बातें बताई हैं आज से मैं उन सब चीज़ों को अपनी खुराक में शामिल करूंगा और अपनी सेहत का ख्याल रखूंगा। शाबाश नाजिर सेहत अच्छी होगी तो जिंदगी भरपूर होगी दोस्तों अगर आप भी अपने मसल्स बचाना चाहते हैं तो इन ग़ज़ाओं को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं और हां वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूली अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्लाह आपको हमेशा हेल्थी रखे सेहतमंद रहें खुश रहें अल्लाह हाफिज